गाइस अभी मेरी फेवरेट नानी आई है। हेलो करो। अब आप भाई आज दिन में हमने खाई पूरी। भाई पूरी खाने के बाद भाई हमारे गैस चढ़ गई सबके। माय बर्थडे 2024 12 years old। कल से और गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और वीडियो को शेयर करना अपनी फैमिली और रिलेटिव्स के साथ। सो व्हाट्सअप एवरीबॉडी का वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। मैं रोना बता के ना व्लॉग को लेकर आज सभी के लिए। तो गाइस आज है 12 फरवरी और कल है 13, मतलब कल है मेरा हैप्पी बर्थडे। तो भाई अभी देखो मैं अभी सो के उठा हूँ, जस्ट बता रहा हूँ, क्योंकि आज बहुत सारे औरतें के साथ ही भाई आज हमारे साथ बहुत तगड़े तगड़े सीन हो रखे हैं। तो चलिए आज के व्लॉग को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। लेट्स गो। और भाई कल जाएंगे बस हम स्कूल दोनों भाई, फिर हम 14 का रेस्ट करेंगे। फिर मैं तो शिवा 14 का रेस्ट करेगा, बाकी हम तो भाई मैं 17 से जाऊंगा। चावल भिगा रखे हैं और उधर बन रही है दाल। मम्मा दाल दिखाना भाई। देखो ये कौन सी दाल है? काली दाल। शिवाय तू क्या कर रहा है? मैं स्कूल का काम कर रहा हूँ। ऊपर देख के बोलते हैं। हाँ गाइस स्कूल का काम कर रहा हूँ। मैंने दिया तो घर से लिफ्ट लगा के आना है, तो मैं बनवा रहा हूँ। और पापा भी पूरी हेल्प करते हुए शिवाई की। आजकल तो कुछ खास ज़्यादा प्लान नहीं है। आज हम केक नहीं काटेंगे, केक तो हम सिर्फ कल ही काटेंगे, क्योंकि आज केक काट के क्या ही फायदा। हाँ। तो वैसे भाई आज दिन में हमने खाई पूरी। भाई पूरी खाने के बाद भाई हमारे गैस चढ़ गई सबके। भाई अब ऐसा हो रही है ना इनडाइजेशन अंदर, क्या बताऊँ मैं। इनडाइजेशन इतनी तगड़ी गंदी होती है ना, मेरे को क्या बताऊँ। चलो भाई पहला पेपर मेरा कंप्यूटर का है, तो मैं ना फटाफट से कंप्यूटर डिवाइस कर लेता हूँ सारे चैप्टर। मैं मिलता हूँ आपको थोड़ी देर के बाद। फिर मैं शिवाई की हेल्प करा रहा हूँ उसका प्रोजेक्ट कंप्लीट कराने में। जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब करो और ये वीडियो अपने रिलेटिव्स के साथ भेजो। बाय। पूरा काम हो गया और भैया भी कर रहे हैं। अभी पूरा काम हो गया तो भैया भी ग्लू लगा रहे ऊपर से। देखो आप देखो, हाथ देखो मेरे। हाँ हो जाएगा। अभी भैया अभी पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको दिखाता हूँ। तो अभी 2 मिनट होंगे क्या 1 घंटे हो गए। और अब देखते हैं उनका काम कब होता है, तो तब तक के लिए टाटा। हाई लॉक। तो अभी हम खा रहे हैं आइसक्रीम। में अभी पढ़ाई कर रहा था तो शिवाय ने खाया तो मेरे को भी याद आ गया, अच्छा मेरी भी पड़ी हुई है तो मैं भी खा लेता हूँ आइसक्रीम। तो अभी भाई हम खाएंगे चोकोबार। तो चोकोबार को खा के हम बन जाते हैं पोलर बार। भाई तो मम्मी को भी खिला देते हैं। मम्मा हाँ यार मम्मी के है ना कुछ स्वेलिंग गम्स है, तो उसमें ना मम्मी के सेंसिटिविटी हो जाती है, तो इसलिए मम्मी नहीं खाती है। जो ये वाली होती है ना स्पेशली बर्फ़ वाली, ये इनको मम्मी कम प्रेफर करती है खाना। हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड। आज रौनक का बर्थडे है और देखो सुबह के 6:45 हो चुके हैं, ये अभी तक स्कूल के लिए नहीं उठ रहा। रौनक कितनी देर से आवाज दे रही हूँ ना मैं तेरे को बाहर से। खड़ा हो जा, देर हो रही है स्कूल के लिए। इतनी लेट हो गई। तो भाई लोग अभी मैं अपने बर्थडे के दिन पे रेडी हो चुका हूँ। आज मैं स्कूल जा रहा हूँ, उसके बाद मैं सीधा एग्ज़ाम देने जाऊँगा। तो अभी मेरा नाश्ता भी आ चुका है सुबह का, तो मैं वो करता हूँ। उसके बाद अपने घर के सभी बड़ों के पैर छूता हूँ। मम्मी मैं स्कूल जा रहा हूँ, बाय शिवाय। तो भाई अभी हम चलते हैं स्कूल और लेंगे मतलब मम्मी से नीचे से आशीर्वाद। तो चलो चलते हैं। तो भाई आज मेरा बर्थडे है तो मैं लूँगा अपनी दादी से आशीर्वाद प्यारा प्यारा। तो यहाँ से हमने ली थी टॉफियाँ अपने क्लासमेट्स को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए। तो भाई दादी से ले लिया, दादू से भी लेता हूँ मैं। तो भाई अभी दादू से भी ले लिया। बाय मम्मी, थैंक यू। तो अभी हम चलते हैं। हाँ ले लिया। अरे मैं टोपा पहन के नहीं जाऊँगा। हेलो गाइस कैसे हो? तो भाई अभी तो खैर के ना 2:30 हो रहा है और मैं अभी स्कूल से आ चुका हूँ बढ़िया तरीके से। भाई आज मेरे एक फ्रेंड है अर्नव,
आप जानते होंगे उसको। तो भाई उसने मेरे को गिफ्ट दिया है, तो अभी गिफ्ट को अनबॉक्स करते हैं फटाफट से। मम्मी आप वीडियो बनाना, ठीक है। तो भाई अभी हम खोलेंगे, ये भी आना चाहिए, पीछे हो जाओ थोड़ा। तो इसको खोलेंगे, अभी देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। भाई तो मेरे को मिली है ये गेम, ये है किट कैट गेम्स, 10 टाइप की गेम है इसमें। तो भाई अभी हम इसको खोल के देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है, और इसके पीछे मैनुअल वगैरह लिखा हुआ है इसका। भाई देखते हैं जी जरा क्या चीज। दोस्तों बढ़िया है मेरे। तो भाई इस पन्नी निकाल लिया, अब हम इसको अनबॉक्स करते हुए आ भी रहा हूँ। ये तो ये है, रिमोट भी है मेरे पास। भाई इसके अंदर ये सब निकला है। तो मुझे पसंद भी नहीं है, लेकिन खेल लेंगे भैया। ये है इसके अंदर लीडो। सो थैंक यू वेरी मच फॉर दिस गिफ्ट। मैं मिलता हूँ आपको फ्रेश होने के बाद। तो भाई लोग अभी का सीन कुछ ऐसा है कि अभी है ना 4 बज चुके हैं। मैंने कॉफ़ी पी लिया, आपको जैसे मैंने क्लिप दिखाई होगी पहले की। कॉफ़ी पीने के बाद नहा धो के बिल्कुल अब मैं अच्छी तरीके से बिल्कुल फ्रेश हूँ। और अभी भाई अभी 4 बज रहा, तो ऊपर सब सो रहे थे, तो मैंने सोचा मैं व्लॉग बनाने के लिए नीचे आ जाता हूँ, क्योंकि आज बड़ा कम व्लॉग बनाया है। और जैसे कि आपने देखा होगा मेरे दोस्त ने भी मेरे को गिफ्ट दिया था, तो मैंने उसकी भी अनबॉक्सिंग करी थी। कमेंट करके बताना आपको अनबॉक्सिंग कैसी लगी थी। अच्छी नहीं लगी हो तो प्लीज़ मत करना, पैसों का आया था गिफ्ट। तो अभी तो 4 बज रहे हैं और शाम का प्लान मैं आपको बताता हूँ। तो भाई शाम का तो कुछ प्लान नहीं है भाई, आज बर्थडे हम बिल्कुल साइलेंट तरीके से बना रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे क्यों, क्योंकि भाई जो मेरे नानू थे, जो नानू के बड़े एल्डर भाई थे, वो एक्सपायर हो चुके हैं। तो उसकी वजह से आज हम बिल्कुल साइलेंट बर्थडे बनाएंगे, लेकिन केक काटेंगे और मंदिर जाएंगे, ठीक है, क्योंकि आज ट्यूसडे भी है और आज गणेश जी का भी बर्थडे है, तो उनका भी स्टेटस लगाता हूँ। और उसके बाद हम जाएंगे रेस्टोरेंट डिनर पे, बस फिर घर आ जाएंगे। सोच रहे होंगे कि ये मैं बर्थडे में वेयर करने वाला हूँ, तो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। पापा मेरे लिए राई होटल लाए हैं 1500 की, तो वो वेयर करने वाला हूँ मैं। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और वीडियो को शेयर करना अपनी फैमिली और रिलेटिव्स के साथ, क्योंकि वो भी मेरी ये वाला जो मेरा व्लॉग है उसको देख सके। क्योंकि भाई जो व्लॉग बनता है बड़ी मेहनत से बनता है आप सभी के लिए, और जो मैं स्टूडेंट हूँ उसमें तो और मेहनत लगती है, ठीक है। सो या 2000 years later. अभी का सीन कुछ ऐसा है कि मैं रेस्ट कर रहा था, मेरी मौसी का फ़ोन आया था। भाई मेरी मौसी की शादी है, तो वो इसी वजह से, तो आज वो आ रही है शादी का कार्ड देने। तो अभी हम चलते हैं फटाफट से नाश्ता का सामान लेने, तो चलो चलते हैं। गाइस अभी मेरी फेवरेट नानी आई है, हेलो करो। अब आप टीवी पर आओगी और देखो कुणाल भैया भी आए, हेलो करो। भाई लोग अभी जो मेरी नानी और भैया आए थे वो चले गए हैं शादी का कार्ड देखे, क्योंकि उन्होंने दूसरी जगह भी जाना था। तो अभी का सीन कुछ ऐसा है कि अभी 6 बज रहे हैं, अभी हम जाएंगे 8:30 तक अपने जहाँ पे हम डिनर करने जाएंगे फैमिली के साथ, और वहीं पे हम केक काटेंगे। तो मैं मिलता हूँ आपको थोड़ी देर के बाद। भाई लोग तो अभी हम बिल्कुल रेडी है अपने आज की रात की बर्थडे पार्टी के लिए। और भाई यहाँ पे देखो मेरा भाई, देखो कैसा पागल बना हुआ है। तो भाई अब मैं बनाऊंगा थोड़ी सी रील्स, उसके बाद आपको मिलता हूँ। तो भाई लोग अभी का सीन कुछ ऐसा है कि भाई मम्मी आपने बहुत देर कर दी, पार्टी स्टार्ट होने वाली, जल्दी कर लो। तौलिया मार रहे हो मेरे मुंह पे फेंक के। तो भाई अभी खोलते हैं, जो नानी डब्बा देकर गई थी मैं खोलूंगा। भैया मैं खोलूंगा, मेरा चल ठीक है तू खोल ले। और भाई अगर आप चाहते हो मेरे को बर्थडे गिफ्ट देना तो जल्दी से चैनल पे 200 सब्सक्राइबर कंप्लीट करो। अबे गिर जाएगा वहाँ पे जो खोल रहा है तू। रसगुल्ला। थैंक यू यार, थैंक यू बोल नानी को। थैंक यू नानी यार। हम जा रहे हैं अपने पार्टी के लिए डिनर पर, तो भाई चलो चलते हैं फटाफट से। पापा नीचे हमारा वेट कर रहे हैं, तो चलो भाई अभी हम पहुंच चुके हैं जहाँ पे हम सेलिब्रेट करेंगे। सोया आप हमेशा मुझे ऐसे अपना प्यार और आशीर्वाद देते रहो, ठीक है? क्या बोला?
हेलो गाइस, नमस्ते। आप सभी ने आज 13 फरवरी को मेरे बर्थडे पे अपनी लविंग ब्लेसिंग्स दी, अपना आशीर्वाद दिया और मैं उसके लिए बहुत ज़्यादा ग्रेटफुल हूँ कि आप सभी ने मेरे को फेसबुक से और व्हाट्सएप से, इंस्टाग्राम के द्वारा मेरे को अपनी इम्पोर्टेंट समय निकाल के मेरे को विश करा, तो उसके लिए थैंक यू सो मच। और ऐसी अपनी ब्लेसिंग्स देते रहो, आगे जाके कुछ अच्छा करेंगे। थैंक यू सो मच। तो अभी हमारा जो हमने ऑर्डर करा था वो आ चुका, दाल मखनी, कढ़ाई पनीर और बटर नान, और अभी हमारी वेज बिरयानी आना पेंडिंग है। इसकी वैनिला स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम आ चुकी है और ये खाएगा सारी की सारी। खा के दिखा। ये बात है। My birthday 2024, 12 years old. Jai Shri Krishna. Happy birthday to Happy birthday dear Ronak. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear. नहीं रोना खाऊंगा मैं। पूरा शरीर घूमा है। कैसे देखो कैसा लगा यार रोना को मारना। सो गाइस, इस व्लॉग को यहीं तक रखता है। होप यू एंजॉय दिस व्लॉग। अगर व्लॉग अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ शेयर करो, क्योंकि वो भी मेरी फैमिली, मेरे चैनल का हिस्सा बने और नए से नए हम सब्सक्राइबर गेन करें। तो भाई आप बताना मेरे को कि आपको कैसा लगा मेरा 2024 का 12 ईयर्स ओल्ड वाला बर्थडे। तो अभी बर्थडे तो ओवर हो चुका है, तो इस व्लॉग को भी ओवर करने का टाइम आ चुका है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।